WAG-9 के साथ मालगाड़ी यहाँ पे क्रॉस कर रही है प्लेटफॉर्म नंबर 3 से। इटारसी सेट का इंजन है यहाँ पर। गाड़ी की स्पीड है अभी 35 से 40 के बीच में। गाड़ी ने स्पीड पकड़ना चालू कर दी है। अब गाड़ी की स्पीड है 55 से 60 के बीच में। Please like, share, comment and subscribe to this channel. Thanks for watching my video.